हाय फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू F3 इन्फो जंक्शन। आज मैं आपको बताने जा रही हूँ एक सिंपल होम रेमेडी फॉर कफिंग। खांसी की तकलीफ आजकल हर इंसान को होती जा रही है, स्पेशली बच्चे, और इतनी सीवियर खांसी बढ़ती जा रही है कि इवन मेडिसिन भी कोई काम नहीं कर रही है। हम मेडिसिन खाते रहते हैं, फिर भी हम सोचते रहते हैं हमारी खांसी क्यों नहीं जा रही है। पोल्यूशन इज़ द बिगेस्ट फैक्टर, एज वेल एज जो हम खाते हैं वो भी हम ध्यान नहीं देते, हम क्या खा रहे हैं, ऑयली चीज़ें खा रहे हैं, उसके ऊपर हम पानी पी लेते हैं, उससे भी खांसी हो सकती है। तो मैं आपको बताती हूँ एक सिंपल सी होम रेमेडी, हनी एंड सिनेमन। हनी हैज़ लॉट्स ऑफ एंटीऑक्सीडेंट्स और सिनेमन के भी बहुत सारे हेल्थ बेनिफिट्स हैं। 1 स्पून हनी ले लीजिए और उसके अंदर डालिए 2 पिंच ऑफ सिनेमन पाउडर, जिसे हम दालचीनी भी कहते हैं। इसे मिक्स कर लीजिए और रोज़ सुबह खाली पेट हनी और सिनेमन ज़रूर लीजिए। आप देखेंगे थोड़े ही दिनों में आपकी जो खांसी है बिल्कुल चली जाएगी। हनी एंड सिनेमन इज़ वेरी इफेक्टिव। यू कैन गिव दिस टू योर चिल्ड्रन ऑल्सो। कोई साइड इफेक्ट्स नहीं है, डेली लेंगे तो भी कोई हार्म नहीं होगा। सिनेमन एंड हनी इज़ वेरी इफेक्टिव फॉर ऑल काइंड्स ऑफ डिजीजेस, लाइक किसी को हार्ट की प्रॉब्लम हो तो उसके लिए भी बहुत इफेक्टिव है। इट इज़ गुड फॉर कोलेस्ट्रॉल, फॉर वीक इम्यून सिस्टम, फॉर कोल्ड्स एंड मेनी मोर्स। तो आप सिनेमन और हनी लीजिए, विच इज़ वेरी बेनिफिशियल एंड इफेक्टिव। आप सिनेमन टी भी बना सकते हैं। सिनेमन टी बनाना भी बहुत सिंपल है। पानी को उबालिए, उसके अंदर डालिए सिनेमन पाउडर और उसे स्लो करके ढक के 5 मिनट तक या 3-4 मिनट तक के लिए तो उसे उबालने रख दीजिए। आफ्टर दैट उसे ग्लास में पोर करके 1 टीस्पून ऑफ उसमें हनी डालिए, मिक्स इट एंड हैव इट। सो इवन सिनेमन टी इज़ वेरी इफेक्टिव। जो आप डेली चाय पीते हैं दूध वाली, जिन लोगों को आदत है दिन में 5-6 बार चाय पीने की, प्लीज़ कट ऑफ योर टी इनटेक। At least if you can have tea for twice, but do try this cinnamon tea also. It is very good for your health. So if you like my video, share with your friends. Do not forget to subscribe our channel. Thank you so much for watching my video.